जब मैं बैंगन का प्लांट्स लगाया था, सोचा था कि इतने सारे प्लांट्स लगाया हूँ तो एक बार फ्रूटिंग स्टार्ट हो जाए तो हमें बाज़ार से बैंगन खरीदना ही नहीं पड़ेगा। बस ये सपना ही रह गया। शुरू में तो बहुत बैंगन हार्वेस्ट किए, बट जब हार्वेस्टिंग पीक पे था यहाँ सर्दी स्टार्ट हो गया। जब टेम्परेचर लगातार 10 डिग्री से नीचे जाता है तब बैंगन का प्लांट में ग्रोथ एंड फ्रूटिंग दोनों ही रुक जाता है। ये मुझे पता ही नहीं था। बस डर है कि तब तक प्लांट्स पूरा ख़राब ना हो जाए, क्योंकि मैंने 1-2 साल का हार्वेस्टिंग के हिसाब से इसको लगाया था। इसीलिए आज थोड़ा एप्सम सॉल्ट को पानी में मिला के स्प्रे किए और मिट्टी में गोबर का खाद डाल दिए ताकि